हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू राजू रेडियोस। और आज ये जो आप गैजेट देख रहे हो मेरे हाथ में, ये है बॉस का एम्पलीफायर मेन पावर यूनिट है ये। और एसएमपीएस और ऑडियो आउटपुट सेक्शन दोनों इसी में है, आपको मिलेंगे। ये देखिए, मॉडल नंबर चेक कर लीजिए, साउंड टच SA5। बॉस का साउंड टच नाम का एप्लीकेशन आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में डाउनलोड करके इसको ड्राइव कर सकते हैं। और ये सर्विस सेंटर से वापस आया हुआ पीस है। आइए इसको अनबॉक्स करते हैं। नॉर्मली आपको 4 स्क्रूज़ मिलेंगे। इसको ओपन करके आराम से लिड उठाइएगा। लिड उठाते सार ही आपको एक फ्लैप मिलेगा, उसको ध्यान से डैमेज मत कर लेना। देखिए, यहाँ से सेक्शन शुरू होता है। देखते हैं, अगर फिज़िकली आपको डैमेज कुछ दिखाई दे रहा है तो सबसे पहले उसको पकड़ते हैं। जैसे कि थोड़ा सा ध्यान देने पे ये रेजिस्टेंस जो देख रहे हैं आप, 2 सर्ज करंट आने की वजह से ये दोनों डैमेज हुई हैं। और जिम में लगा हुआ है ये पीस, और डेली उन्हें म्यूज़िक चाहिए होता है, तो बाईपास करके मैं पहले इसको उनका म्यूज़िक चलाता हूँ, तब तक मैं इसको बना के रखता हूँ। देखते हैं। आइए सीधा जिम में लेके चलता हूँ आपको। ये रहा उसका बाकी का सेक्शन। ये सब वूफर में, ये देखिए इनपुट सेक्शन आ गया सब वूफर्स का, और उसी के ऊपर आपको 2 क्यूब्स के लिए आउटपुट सेक्शन मिल रहा है। यहाँ से आपके स्पीकर ड्राइव होंगे और नीचे आपका सब वूफर ड्राइव होगा। और आइए जो इसके साथ क्यूब्स स्पीकर आपको मिल रहे हैं वो भी एक दफ़ा देख लीजिए। ये फ्रंट लुक देखें, कुछ इस तरह की लुक में ये आता है सब वूफर। और 2 सब वूफर का पेयर लगा हुआ है इसमें। 2 सब वूफर हैं, 4 स्पीकर्स हैं। दोबारा आपको दिखा रहा हूँ आउटपुट सेक्शन, 2 क्यूब्स देखिए, और इनपुट फ्रॉम एम्पलीफायर और रिसीवर। ये चीज़ें देखिए, लेफ़्ट और राइट दोनों अलग अलग इनपुट देने, और लेफ़्ट एंड राइट दोनों अलग अलग आपको आउटपुट्स मिलेंगी। एक ये साइड का क्यूब चल रहा है और एक राइट साइड ये रहा। वहाँ पर जो सब वूफर हो गया ये वाला, ये इस वाले क्यूब बॉक्स को और इस वाले को, दोनों को ड्राइव कर रहा है वो वाला। और एक इस साइड आ गया ये वाला। दिस इज़ फॉर दीज 2 क्यूब्स, ये रहा, और एक उस कॉर्नर पे। तो ऑलमोस्ट 2 सब वूफर्स एंड 4 स्पीकर्स का यहाँ पे सेटअप है। और कलेक्टिवली सारा डाटा यहाँ पे आ रहा है, पूरी नीचे से अच्छे से अंडरग्राउंडिंग वहाँ से वायरिंग होती हुई वेरी नीटली, और हमें इसका पूरा डाटा मिल रहा है यहाँ पे आके। ये पूरे जैक्स लगेंगे। हमारा ये इनपुट हो सकता है सब वूफर का, और ये हो सकता है स्पीकर्स का। आई हैवंट डायग्नोस्ड इट येट, सो लेट्स सी मैं क्या कर पाता हूँ इस चीज़ का। बोस का हमारा वो जो नीचे रखा हुआ था पूरा हेड यूनिट, या फिर कह सकते हैं पूरा मास्टर एम्पलीफायर, इन सब चीज़ों को ड्राइव करने वाला वो फॉल्ट में आ चुका है। तो देखते हैं इनको बाईपास करके ड्राइव कैसे किया जाएगा।